हेलो नमस्कार दोस्तों। कैसे हो सब लोग। आई होप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में और ब्लॉग में भी। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूँ। तो जो ये है मौसम चल रहा है ऐसा, बारिश भी हो रही है, ठंड भी हो रही है, गर्मी भी हो रही है। तो इसमें क्या होगा, इसमें तबीयत खराब होगी भाई। भाई तबीयत खराब होगी, मेरी तो होगी। खांसी जुकाम कोई दिक्कत नहीं है, पर दवा नहीं ली। दवा नहीं ली मैं भाई बनाया देसी काढ़ा। और देसी काढ़ा बना के पिया, ये भी जाएगा, थोड़ा आराम है। 2 दिन तक हालत खराब थी बहुत। ठीक है। तो दोस्तों, एक बहुत जरूरी बात बताना चाह रहा था। मैं ये बता रहा था भाई कि खांसी जुकाम अगर हो गया तो दवाई नहीं लेनी बिल्कुल भी, नहीं तो सिस्टम जाम हो जाएगा सारा। ठीक है। दवाई नहीं लेनी, काढ़ा बना के पीना। और काढ़ा मैं बताऊंगा कैसे कैसे बनाना है।